हो चुके हैं। अब हम कढ़ाई में तेल डाल दिए हैं और तेल गरम भी हो चुका है। अब हम ये इसमें डालेंगे। एक तरफ हो गए, अब इसे हम पलट दे सकते हैं। ये देखिए कितने फूले फूले और अच्छे पोए बने। अब ये देखिए पोए हमारे बन के तैयार हो चुके हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई करिए, ये बहुत स्वादिष्ट बना है। आपको ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद।